हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बेस्ट हेडफोन्स की ऑक्स केबल। देख सकते हैं फ्रेंड्स, मेरे पास इतने ख़राब हुए पड़े हैं जो हेडफोन जो बिल्कुल ही बेस्ट में पड़े हुए थे। इसकी हम बनाएंगे एक ऑक्स केबल। देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारे पास ये बहुत सारे पड़े हुए थे। मुझे दो की ज़रूरत है ऑक्स केबल के लिए। मैंने ये दो रख लिए और उसको एक सार काट दूंगा। लो फ्रेंड्स, इसको काट देते हैं। ले भाई पकड़ा कटर। कटर तो नहीं था सब फ्रेंड्स, सीजर ले लेते हैं। चलो इसको काटते हैं माइक वाली साइड के साथ। माइक वाली साइड काट देते हैं इसकी। अब इसकी वायर निकालनी है। देख सकते हैं यहाँ से ये दोनों साइड वाली बन जाएगी। इसकी वायर निकालते हैं माचिस के साथ। लो फ्रेंड्स, बिल्कुल आसानी से निकल जाएगी। देख सकते हो आप इसकी वायर। ये लो, देख सकते हैं आसानी से निकल गई। ये देखिए, ऐसी दूसरी भी निकाल लेते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसकी वायरिंग फ्रेंड्स कलर बाय कलर कनेक्ट हो जाएगी। ओनली गोल्डन वाली नहीं कनेक्ट करनी है आपने। देख सकते हैं, इसके साथ कनेक्ट कर लीजिए कलर बाय कलर, क्योंकि ये सेम ही कलर की होती हैं सभी वायर। गोल्डन वाली नहीं करनी है हमने, इसलिए हम इसको कट कर देते हैं। सभी प्रकार के एक्सपेरिमेंट और जुगाड़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं इसकी कलर बाय कलर वायर कनेक्ट कर लेता हूँ फ्रेंड्स। बिल्कुल ही आसान तरीके से ये ऑक्स केबल बन जाएगी। मैं इसकी ये गोल्डन वाली वायर है जो कट कर दूंगा, ताकि ये गलती से हम किसी के साथ अटैच ना कर दें। मैं इस पर फ्रेंड्स शोल्डरिंग कर दूंगा। अगर आपके पास आयरन शोल्डर नहीं है तो आप इसको माचिस से जलाकर भी एक दूसरे से अटैच कर सकते हो।
देख लीजिए फ्रेंड्स, ये मैंने एक दूसरे से अटैच कर दिए। आपने भी ऐसे ही करना है सेम बिल्कुल। ये बिल्कुल फ्री में ऑक्स केबल आपकी तैयार हो जाएगी। जितने आपके पास हैं उतनी ऑक्स केबल बना सकते हो आप, बेशक सेल कर सकते हो। मजाक है फ्रेंड्स, सीरियस नहीं लेना। फ्रेंड्स, जो हमारे पास इतने ख़राब हुए पड़े हैं हेडफोन्स, वो रिपेयर भी हो सकते हैं। मैंने उसी से एक दो रिपेयर किए हुए हैं। और आप उसी का ही माइक भी बना सकते हो। ओनली माइक, कोई भी वीडियो बनाते हो या ऐसे यूज करने के लिए, सॉन्ग सिंग करने के लिए। अगर आप चाहते हो कि हम माइक भी बना कर दिखाएँ उसका, तो हमें कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम किसी भी टॉपिक पर वीडियो बनाते रहते हैं फ्रेंड्स, जो हमारे घरेलू यूज होती है। मैंने इसकी वायरिंग कर ली है, इसको सेलो टेप कर देते हैं। ये देख सकते हैं हमारी ऑक्स केबल रेडी हो चुकी है। चलो चेक करते हैं, हम इसको दिखाते हैं आपको हमारे होम थिएटर पर चलाकर। ये भी हमने घर पे डिजाइन किया है, इसकी बॉडी हमने ली है फ्रेंड्स। aux input model। चलो फ्रेंड्स, देखते हैं इसे चलाकर कैसे चलती है। देख सकते हैं, मोबाइल में भी देख सकते हैं आप, हेडफोन लग चुके हैं इसकी। चलो देखते हैं चलाकर।